दोस्तों ये मंकी हमें सिखाएगा कि अगर आप अकेले जंगल में फंस गए तो बिना घबराए कैसे सरवाइव कर पाएंगे। बारिश होने तक ये मंकी गुफा के अंदर ही रहता है, इंतजार करता है बारिश खत्म होने की। और जैसे ही बारिश खत्म होता है तो मंकी ठंड से बचने के लिए जलावन लकड़ियाँ इकट्ठा करता है जंगल से। लकड़ियाँ इकट्ठा करने के बाद पत्थर को घस के आग पैदा करता है और उसी से लकड़ियाँ भी जलाता है। लकड़ियाँ जलते ही सर्द भरी रात में मंकी अपनी गुफा में चैन की नींद सोता है। दोस्तों ये बहादुर बंदर की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर से बताएं।